Okay, so we start here. For the next lecture, Afif, question 58, read. What is error due to imperfection in experimental technique? Okay, answer read karo. Error due to imperfection in experimental technique. The error which occurred due to defective setting of an instrument is called error due to imperfection in experimental technique. For example, the measured volume of a liquid is in a graduated tube will be inaccurate if the tube is not held vertical. ये मैंने ऑलरेडी एक्सप्लेन किया था वर्टिकल के बदले अगर ऐसे टेढ़ा करेंगे और फिर मेजर करेंगे तो डी भी रॉन्ग ऑलराइट सेकेंडली आल्सो इम्परफेक्शन इन एक्सपेरिमेंटल टेक्निक यू कैन से दैट आल्सो सपोज इफ यू वांट टू मेजर योर वेट उस पे खड़े होते हैं हम लोग वेट पे स्केल पे खड़े होने के टाइम पे डू यू एग्री इनिशियली पॉइंटर शुड कोइंसाइड विद व्हाट विच मार्क पॉइंटर शुड कोइंसाइड विद विच मार्क जीरो या 5 किलो जीरो सपोज स्टार्टिंग में जीरो के साथ अपने मैच नहीं किया स्टार्टिंग में 10 किलो है ऑलरेडी वो एंड इफ यू स्टैंड ओवर देयर विल इट गिव राइट रीडिंग और रॉन्ग रीडिंग सो दिस इज ऑल्सो एक्सपेरिमेंटल टेक्निक फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू डू इनिशियल एडजस्टमेंट ऑफ द सेटिंग ऑफ द इंस्ट्रूमेंट देखना है आपको थर्मोमीटर को भी पहले झटक के हम लोग जीरो पे क्यों लाते हैं वी हैव टू गेट इनिशियल proper and then only we start the experiment. Next question 59 padho beta. What is personal error? A personal error, human error, the error introduced due to a fault of an observer taking readings are called personal error. For example, while measuring the length of a object with a ruler, it is necessary to look at the ruler from the direct above. If the observer look at it in angle from an angle, the measured length will be wrong due to parallax. See, if you want to measure this, suppose ये ruler है, यहाँ पे आपको measure करना है. If you look it from side and measure, if you look it from here, suppose there is a pointer, right? If you look from side, then answer of mistakes are more. You have to look directly from the above, exactly vertically above the pointer देखने का हमेशा reading लेते टाइम. Similarly, personal error तो बहुत type की होती है, हाँ, जैसे किसी को 6 पढ़ना नहीं आता है 6 के बदले 9 दिखता है तो यू नो 9 के बदले 6 बोलेगा तो बहुत गड़बड़ हो जाएगा सेकेंडली कलर ब्लाइंड होगा तो उसको रेड दिखता नहीं बोलता ये तो येलो है ये तो ब्लू है तो ये दीज आर ऑल पर्सनल एरर सो इट डिफर्स फ्रॉम पर्सन टू पर्सन ऑलराइट नेक्स्ट व्हाट इज अ रैंडम एरर एक्सीडेंटल Random error, accidental, the error which are caused due to minute change in experimental conditions like temperature, pressure, change in gas or fluctuation in voltage while the experiment is being performed is called random errors. They can be positive or negative. Random error cannot be eliminated completely but can be minimized by taking multiple observations and calculating their mean. Yeah, see. This random error, accidental error or something which is beyond our control, you know. हम लोग के control में नहीं है. For example, suppose we are doing some experiment which depends on temperature. Surrounding का temperature पे depend करता है. Suppose change in length of an wire. All right. सुबह सुबह आपने experiment चालू किया. वो time पे temperature था let us say 5 degree centigrade. All right. And experiment long होते होते समझो 12 बजे आपने वापस इसको measure किया. और वो टाइम पे टेम्परेचर था 35 डिग्री सेंटीग्रेड तो डी एग्री चेंज इन टेम्परेचर के कारण देयर मस्ट हैव बीन ऑकर्ड द चेंज इन लेंथ हो गया होगा ना चेंज इन विदाउट पुटिंग एनी लोड चेंज इन लेंथ ड्यू टू चेंज इन टेम्परेचर ऑफ द सराउंडिंग डू यू एग्री यस नो यस समझ में नहीं आया आपको यस नो अरे आप एक्सपेरिमेंट का सब वो सराउंडिंग का टेम्परेचर चेंज हो गया दैट इज बियॉन्ड योर कंट्रोल सो एक्सपेरिमेंट में मिस्टेक होना ही होना है यू कैन नॉट अवॉइड दैट सच अ मिस्टेक सो दीज आर कॉल्ड एरर इन एक्सपेरिमेंटल कंडीशन सो दैट इज कॉल्ड एक्सीडेंटल एरर दे कैन बी पॉजिटिव और निगेटिव फॉर एग्जाम्पल उल्टा करो सपोज आपने 2 बजे चालू किया वो टाइम पे 35 डिग्री सेंटीग्रेड था टेम्परेचर और शाम होते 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 सपोज 5 डिग्री हो गया तो इट कैन बी रिवर्स तो इट कैन बी पॉजिटिव और निगेटिव बोथ आर पॉसिबल ये एग्जाम्पल टेम्परेचर का सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है ओके अभी है ना इसमें जो आंसर दिया है ना इंस्टेड ऑफ दैट ऐसा क्वेश्चन 61 में आई विल टेल यू टू ऐड समथिंग विल यू बी एबल टू राइट इन द बुक इटसेल्फ
and then later on copy in the notes. Question 61, write down. Question 61. Question 61 likha apne. Am I audible or no? Yes, sir. Afif, say yes, no? Haan, bolo na yes. Aisa likho, state general methods to minimize effect of errors. Systematic error chod do. Just write errors. Just write errors. Teen to likha hai. Teen mein kaun-kaun si hai, beta? Read karo. Errors, haan? Systematic nahi. Errors. Number one kya hai? Method to minimize errors by using a correct instrument, following proper experimental procedure, and removing personal error. Okay, fourth, fifth, sixth, me liko. Fourth, fifth, sixth. Write down. Fourth, liko. By using instrument of suitable least count. Suitable least count. Suitable least count. All of you know meaning of least count. Sir, can you please repeat 4-1? For? Sir, fourth ka repeat karo na zara. Fourth ka likho na. By using instrument of suitable least count. By using instrument of suitable least count. Likha apne, Alok? Alok, beta? Yeah. Haan, jaise abhi, samjho, sone ka ek chota sa tukda measure karna hai, to aapko milligram mein jana padega, ki kitna milligram hai, aur at least gram. You cannot measure kilogram wale instrument use nahi kar sakte ho. Lekin suppose, koi truck ka vajan karna hai, तो ट्रक का वजन करते टाइम विल यू लाइक मिलीग्राम और यू विल लाइक केजी बोले 20-25 किलो का डिफरेंस चलेगा तो मे बी 10 केजी मे बी लीस्ट काउंट बट इसके टाइम पे सोने का वजन करते टाइम मिलीग्राम और ग्राम इज द लीस्ट काउंट लाइक दैट तो यूज इंस्ट्रूमेंट ऑफ सुइटेबल लीस्ट काउंट देन उसके बाद लिखो पांचवा बाय टेकिंग मैग्नीट्यूड ऑफ फिजिकल क्वांटिटी as large as possible. ये मैं समझाता हूं सपोज आपको फिजिकल क्वांटिटी दो के बदले अगर 2000 वाला होगा तो यू नो दो के बदले तीन भी हो गया तो यू नो देयर इज अ मेजर मिस्टेक 50% चेंज इधर 2000 के बदले 2050 हुआ तो देयर इज अ वेरी स्मॉल चेंज कंपेयर्ड टू 2 का 3 होना यानी 50% बढ़ गया इसलिए कोई बड़ा फिगर लेके हम लोग करेंगे ना काम तो चांसेस ऑफ एरर आर लेस सपोज यू टेकन 2 3 4 में डील कर रहे हो आप उसके बदले 2000 2100 2200 300 में डील कर रहे हो विच दो का तीन यानी 50% राइज 50% मिस्टेक इधर 2000 का 2050 हुआ तो हार्डली 0.5% इसलिए हमेशा अगर फिजिकल क्वांटिटी बड़ी लार्ज साइज की रखेंगे ना तो एरर विल बी लेस इज दिस क्लियर और नॉट से यस नो यस सर जीतू यू आर लेट जीतू आर यू लेट ओके इसके बाद लिखो नेक्स्ट लिखो बाय टेकिंग मोर नंबर ऑफ रीडिंग्स एंड फाइंडिंग देयर एवरेज मतलब क्या है मालूम है एक बार रीडिंग लिया आपने 2 मिला दूसरी बार 1.9 मिला फिर तीसरी बार 1.8 फिर 2.1 फिर 2.2 फिर 1.9 ऐसे अगर मिलेंगे ज्यादा करेंगे तो ऑलवेज बेटर क्योंकि एरर गेट डिवाइडेड एंड देन ऐड करके डिवाइड बाय नंबर ऑफ रीडिंग्स यू विल गेट व्हाट इज दैट कॉल्ड
सबको ऐड करके डिवाइड बाय नंबर करते हैं तो इसको बोलते क्या है? मीन, मीन और दूसरा नाम एवरेज, दूसरा नाम क्या है? एवरेज, बोथ आर सेम। तो ऐसे छह लिख डालना एग्जाम में, ऑलराइट? कोई भी बोले ना ये एरर वो एरर, ये छह आंसर लिख डालने के सीधे, एग्जामिनर विल पिक अप द राइट वन, ऑलराइट? अच्छा, I just forgot to tell you what is an error. ऐसा लिखो ना, actually बहुत पहले लिखना चाहिए था, एक question लिख दो, what is an error? What is an error? Anybody can tell me error क्या होता है? Anyone from your own this thing knowledge? बिंदास बोलो wrong तो wrong, error आपको क्या लगता है क्या होता होगा? Error की definition क्या है? रोशनी, कैन यू इलेबोरेट व्हाट इज एन एरर? विधि, रोशनी विधि अपने मन से बोलो कुछ भी। सर मिस्टेक, एरर मिस्टेक, चलो ठीक है मैं बताता हूं। अरे आखिर मिस्टेक क्या है? व्हाट इज अ मिस्टेक? सी द डिफरेंस बिटवीन ट्रू वैल्यू, डिफरेंस बिटवीन ट्रू वैल्यू and measured value, true value and measured value is called error. और ये भी, it can be positive negative, इसलिए more में रख देंगे तो अच्छा है। Error is what? Difference between true value and measured value. True value कुछ थी लेकिन measured value के बीच में जो difference होता है, that is called error. So write down the difference between true value and measured value is called error. Or you follow me a little. ओके इसके बाद कम टू, अभी तो शायद पेज नंबर मैच होगा अपना और तुम्हारा, कम टू पेज नंबर 17, कम टू पेज नंबर 17, पेज नंबर 17 एंड क्वेश्चन 71 71.70. जीतू, यस सर, रीड करो क्वेश्चन 71। वर्कशॉप और वर्कर मेजर्स द लेंथ ऑफ अ स्टील प्लेट विद अ वेरनर कैपिलर। एक मिनट, तुम्हारी बहुत इको आ रहा है, अफीफ रीड करो। In a workshop, a worker measures the length of a steel plate with a vernier caliper having a least count of 0.01 centimeter. For such measurements of the length yielded the following values: 3.11 centimeter, 3.13 centimeter, 3.14 centimeter, and 3.14 centimeter. Find the mean length, the mean absolute error, and the percentage error in the measured value of the length. Okay, data likho mere sath sath, data required likhenge, main explain karta hu problem. Then I am going to ask.
मैं पढ़ूंगा आपको अगर दिख नहीं रहा थोड़ा बड़ा लिखो ना आई विल रीड आउट मैंने पहले ही बोल दिया कि आप चिंता मत करो मैं रीड करूंगा देखो पहला है ए मीन फिर एब्सोल्यूट एरर्स फिर मीन एब्सोल्यूट एरर्स फिर फ्रैक्शनल एरर और फिर परसेंटेज एरर ये एरर है और ये एरर्स है सेकंड में एरर्स है Go and copy, I explain. यह ए मीन और यह एब्सोल्यूट एरर्स यानी चार इंडिंग है तो चार एब्सोल्यूट एरर्स मीन एब्सोल्यूट एरर फ्रैक्शनल एरर व्हिच इज आल्सो कॉल्ड रिलेटिव एरर इक्वल टू डेल्टा ए मीन अपॉन ए मीन परसेंटेज एरर यानी फ्रैक्शनल एरर इनटू 100 ओके कॉपी किया इतना तो मैं एक्सप्लेन करता हूं आई एम गोइंग टू आस्क व्हाटएवर आई विल एक्सप्लेन आई एम गोइंग टू आस्क इस प्रॉब्लम को करने के बाद एक पांच डेफिनेशन भी लिखेंगे एक दो तीन चार पांच पांचों डेफिनेशन लिखेंगे तो हम लोग को एक डेफिनेशन या प्रॉब्लम करने के बाद बिकम मोर इजी डायरेक्टली मैं डेफिनेशन लिखूंगा ना तो यू मे नॉट अंडरस्टैंड ओके सभी लोगों ने ओम मिस्त्री कॉपी किया ओम मिस्ट्री सर कॉपी कॉपी ओके माज ओ माज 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 हो गया कॉपी की कर रहे हो यस सर हो गया देखो अभी है ना इधर देखो क्या प्रॉब्लम था आई एम गोइंग टू आस्क यू एक बार है ना वर्नियर कैलिपर सबने देखा होगा नहीं दिखाए तो फिजिक्स लैब में जब जाओगे तो देखने को मिलेगा वर्नियर कैलिपर लेके एक सर्टन लेंथ मेजर कर रहा था कोई स्टूडेंट उसने पहली पहली बार लेंथ मेजर की तो आंसर है 3.11 सेंटीमीटर दूसरी बार 3.13 तीसरी बार 3.14 चौथी बार भी 3.14 चार लेंथ तो उसको बोला और लीस्ट काउंट उसका पॉइंट इसका कुछ मतलब नहीं है 0.01 सेंटीमीटर होता है बोले बोलते व्हाट डज ही मीन लेंथ What are the absolute errors of the mean length? What is mean absolute error? Then what is fractional error, which is also called relative error? ये मैंने add किया है.
That is nothing but delta A mean upon A mean. ये जो पहला था. Third divided by first. And percentage error याने this fractional error or relative error into 100. Okay, ये हमको करके दिखाना. पहला वाला तो सभी को आता होगा. मैं सबसे पहले problem पूछता हूँ. Let me ask Bhargesh. मुझे problem बता बेटा. Bhargesh. Yes sir. सर एक वर्कर था, उसने वो वर्नियर कैलिपर वो इंस्ट्रूमेंट लेके मेजरमेंट लिया. उसका लेस काउंट था 0.01 सेंटीमीटर. उसने चार मेजरमेंट लिया, 3.11, 3.12, 3.14. तो हमको उसका मेन लेंथ, मेन एब्सोल्यूट एरर, परसेंटेज एरर और मेजर्ड वैल्यू ऑफ द लेंथ फाइंड. नो, पांच मैंने, वो लोग ने बुक में तीन पूछा है लेकिन मैंने पांच कर दिया. मीन एरर, एब्सोल्यूट एरर्स ये बुक में नहीं दिया है और सेकंड और फोर्थ दिया नहीं है. मैंने ऐड किया उसको भी सो दैट थिंग्स बिकम क्लियर टू यू. क्या क्या पूछा भार्गव, वापस बोलो. द मीन एब्सोल्यूट एरर, मीन एब्सोल्यूट एरर, फ्रैक्शनल एरर और परसेंटेज एरर फाइंड करना है. चल ये देखना, एब्सोल्यूट एरर्स एरर नहीं है, एरर्स है, एस प्लूरल है. ऑलराइट, तो सबसे पहले मुझे बताओ, कोई है जो मुझे बताएगा ए मीन कैसे निकालना, व्हाट विल बी द फॉर्मूला, क्या लिखूं? A1 plus sum of length of measurements upon total number of measurements. तो यहाँ पे क्या लिखूं? A1 plus A2 plus A3 plus A4 upon 4. And that is nothing but equal to 3.11 plus 3.13 plus 3.14 plus 3.14 upon 4. And that is nothing but equal to 3.1 कितना दिया? 3 centimeter. ये हो गए उसकी मीन वैल्यू. पहले का आंसर आ गया, ए मीन का आंसर. एब्सोल्यूट एरर्स. डेल्टा A1, डेल्टा A2, डेल्टा A3 एंड डेल्टा A4 इज नथिंग बट इक्वल टू यू नो mod of A mean minus A1, A mean minus A2, A mean minus A3, A mean minus A4. Mod. Anybody can tell me what is the meaning of mod? Mod ka matlab kya? Anyone can tell me mod lagate to uska matlab kya? Bachcho. Okay, tell me. Do you know mod of 3 minus 5 is how much? What is 3 minus 5? Mathematics? So minus 2. Minus 2. But mod mein jab hoga na, to minus minus lene ka nahi, sab kuch plus. Usko bolte hain absolute difference. Usko bolte hain absolute difference. Absolute difference mein, you don't take minus sign. Absolute difference mein, we don't take minus sign. Mod laga diya na, to mod mein 50 minus 200. Mod of 50 minus 200 कितना होगा बताओ, कितना होगा बताओ? 150. बस 150. मॉड में कभी नेगेटिव साइन नहीं लेते. यस सर. नो सर, 250 और 200. 150 ना, 50 minus 200 ये एक्चुअली अंदर तो minus 150 है लेकिन बाहर आएगा तो इट विल बिकम plus 150. ये माइनस को रखने का भाई, अंदर माइनस माइनस ही है लेकिन आंसर में माइनस नहीं लिखना है. प्यारे बच्चों, एक मिनट, नहीं समझा? यस सर. हाँ भार्गेश, यू हैव डाउट, लिटिल डाउट? नो सर, भार्गेश. हाँ, तो इट इज द एब्सोल्यूट डिफरेंस. तो देखो ये पहले में आएगा 3.13 और उल्टा भी कर सकते हैं, A1 माइनस A मीन, A2 माइनस A मीन तो भी चलता है. 0.01 centimeter. These are the absolute errors.
And number three is what? Mean absolute error. It is nothing but what, you know, इनका mean, absolute errors का mean. ये चार error है ना, absolute error. उनका mean होगा mean absolute error. Anybody can take me formula? What formula I should write here? Anyone? इनका mean, ये चारों का mean. जो absolute errors आई ना, उनके mean को बोलते हैं mean absolute error. Anybody can tell me what I should write formula here? प्यारे बच्चों? Delta A plus Delta A1 plus Delta A2 plus Delta A3 plus That's Delta great answer, Prisha Shetty. Prisha, your wonderful answer. Delta A1 plus Delta A2 plus Delta A3 plus Delta A4 upon 4. And that is 0.02 plus 0 plus 0.01 plus 0.01 upon 4. And that is nothing but equal to 0.01. ये हो गया मीन एब्सोल्यूट एरर. एंड नंबर फोर इज फ्रैक्शनल एरर. बुक ने नहीं पूछा है ये, लेकिन मैं देना चाहता हूं, क्योंकि आप लोगों को कोई चीज ऐसी आ गई कि भाई फ्रैक्शनल एरर निकालो, तो यू विल से सर ने सिखाया नहीं. और रिलेटिव एरर इक्वल टू डेल्टा ए मीन अपॉन ए मीन, एंड दैट इज नथिंग बट इक्वल टू 0.01 upon 3.13. And this is nothing but equal to 0.032. And number five, percentage error is nothing but equal to 0.5 centimeter या मीटर लिखूं यहाँ पे? Fractional error और relative error में क्या लिखूं? Centimeter or meter? It will not have any unit. ध्यान रखना. Very nice answer. किसी कॉलेज में कराया क्या? If you are attending your college lectures, any college which has done this? नहीं सर, हमारा तो सेकंड और थर्ड चैप्टर चल रहा है. ओके सर, मेरी कॉलेज में ये चैप्टर खत्म हो गया. खत्म हो गया? अच्छा, ओके, लवली. मैं अभी ना आपको समझा देता हूँ. What are the definitions? पहले एक बार रूलर मार दूं बच्चों. एक बार रूलर मार दिया जाए या छोड़ दिया जाए? डियर स्टूडेंट्स, रूलर को मारा जाए या छोड़ा जाए? सर, तोड़ा जाए. समझ में आ गया? हाँ सर. अच्छा, अभी एक काम करो, अगर समझ में आ गया तो सीधा क्वेश्चन नंबर 62 लिखो. अभी जस्ट नाउ खाली क्वेश्चन लिखो. क्वेश्चन 62, डिफाइन द टर्म्स. क्या है नंबर वन? क्या है? अरिथमेटिक मीन के बदले लिखना मीन एरर. ऐसा लिखना मीन एरर और एवरेज एरर. पहला अरिथमेटिक मीन क्यों लिखा है मालूम नहीं ये लोग ने. मीन एरर क्या लिखोगे आप? मीन एरर.
और नंबर टू लिखना एब्सोल्यूट एरर्स, एस आगे लगाना नंबर टू में, एब्सोल्यूट एरर्स। नंबर थ्री फोर्थ फिफ्थ सेम टू सेम लिख डालो। रिलेटिव एरर के पास लिखना क्या लिखना चाहिए, रिलेटिव एरर और क्या लिखना चाहिए, रिलेटिव एरर और क्या लिखना चाहिए बोलो। दैट इज राइट। और क्वेश्चन लिखने के बाद पहला लिखो नंबर वन, नंबर वन टाइटल लिखो मीन एरर, टाइटल लिखो मीन एरर और उसमें लिखो, उसमें लिखो इफ ए वन कॉमा ए टू कॉमा ए थ्री कॉमा डॉट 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 कॉमा ए एन छोटा ए, इफ छोटा ए वन छोटा ए टू कॉमा कॉमा डालते डालते छोटा ए थ्री डॉट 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 छोटा ए एन रेप्रेजेंट्स, रेप्रेजेंट्स द ऑब्जर्वेशंस, रेप्रेजेंट्स द ऑब्जर्वेशंस। कहाँ से यार, क्या सर सम ए वन ए टू ए वन ए टू ए थ्री डॉट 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 ए एन रेप्रेजेंट्स। आई एम वेरी फास्ट डिक्टेटिंग वेरी फास्ट और व्हाट, रेप्रेजेंट्स ऑब्जर्वेशन इन सर्टेन एक्सपेरिमेंट देन then sir observation in a certain experiment, in a certain experiment then mean error is the, mean error is the mean error is the average, average value of the various observations, of the various observations. बस तो इसके बाद फॉर्मूला लिख दो ए वन प्लस ए टू प्लस ए थ्री प्लस ए फोर प्लस डॉट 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 ए एन डिवाइड बाय एन, ये फॉर्मूला लिख डालो बस खत्म। अगर यहाँ पे आठ रीडिंग होते तो डिवाइड बाय एट आता लाइक दैट। नंबर टू लिखो, नंबर टू, नंबर टू क्या लिखोगे टाइटल, टाइटल क्या लिखोगे नंबर टू का, टाइटल क्या लिखोगे बोलो बोलो। एब्सोल्यूट एरर्स, एब्सोल्यूट एरर्स इसमें सीधा लिख लो, इट रिप्रेजेंट्स, इट रिप्रेजेंट्स, इट रिप्रेजेंट्स द एब्सोल्यूट डिफरेंस बिटवीन, एब्सोल्यूट डिफरेंस बिटवीन द गिवन रीडिंग, given reading and the mean error, given reading and the mean error, बस इतना लिख डालो और ये फॉर्मूला लिख डालो। ये लिखने की जरूरत नहीं है, ये वाला लिखने की जरूरत नहीं है। ए वन ए टू डॉट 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 ये लिख डालो। एब्सोल्यूट यानी क्या, एनी वन कैन गिव मी व्हाट इज द मीनिंग ऑफ एब्सोल्यूट डिफरेंस। रोशनी एब्सोल्यूट यानी क्या, एब्सोल्यूट डिफरेंस यानी रोशनी,
विद दी एब्सोल्यूट डिफरेंस जाने क्या कोनन माज अफीफ जीतू एग्जैक्ट ना एब्सोल्यूट डिफरेंस जाने माइनस नहीं लेने का माइनस नहीं लेने का एब्सोल्यूट डिफरेंस ऑफ 8 माइनस 20 कितना एब्सोल्यूट डिफरेंस What is 8 minus 20? 12. बस absolute है without any minus sign. मैंने बोला कि नहीं बोला ये बात. चलो इसके बाद लिखो number 3 data लिखो. Mean absolute error. ऐसा लिख करो. It represents the average of It represents average of all absolute errors. इधर क्या लिखूं जरा बताओ फॉर्मूले में. It represents the average of all absolute errors. फॉर्मूले में क्या लिखूं? Delta E1 plus delta E2 plus dot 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 plus क्या लिखूं? Delta. Sorry, AN. That is right. कोनन कुरैशी ओ कोनन कुरैशी कोनन आर यू देयर और नो अरे बोल ही नहीं रही है मतलब क्या है कोनन कुरैशी सर हम आई कैन नॉट हियर यू कोनन आर यू देयर और नो मतलब कई बच्चे ऐसे चालू करके भाग जाते हैं इस कोनन वन ऑफ देम ओके इसके बाद व्हाट इज नंबर 4 टाइटल